रामू के पास एक खूबसूरत और ज़हीन तोता था जिसका नाम मिट्टू था। मिट्टू न सिर्फ बोल सकता बल्कि इर्द-गिर्द के हालात पर नज़र भी रखता। एक दिन रामू खेतों में काम कर रहा था। दो चोर उसके घर में घुस आए। चोरों ने घर की तमाम कीमती अशिया थैले में डाली और बाहर निकलने लगे। जैसे ही चोर जाने लगे, मिट्टू ने ज़ोर से चिल्लाना शुरू कर दिया, चोर चोर पकड़ो पकड़ो। मिट्टू की आवाज़ सुनकर गांव वाले दौड़ते हुए रामू के घर पहुंचे। चोरों को रंगे हाथों पकड़कर गांव वालों ने पुलिस के हवाले कर दिया। मन था कि उसका नन्हा तोता इतना अक्लमंद साबित हुआ। उस दिन के बाद पूरे गांव में मिट्टू की अक्लमंदी के चर्चे होने लगे। रामू ने खुश होकर मिट्टू को प्यार किया और कहा, तुम मेरे सबसे बड़े मुहाफिज हो। पूरी कहानी सुनने के लिए मेरे चैनल का विजिट